हाय वेलकम टू जोरिक पैर एसोसिएशन। दोस्तों मेरे चैनल पे कुछ गिव चले जानवर से पटका और कल स्पीच उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और गिव्स को वीडियो का लिंक आपको आई बटन में नहीं तो में मिल जाएगा। और दोस्तों अभी आप लोग ये जो पिटबुल की पपी की वीडियो देख रहे हैं, ये मेल पिटबुल है, 2 महीने का पपी है। लोकेशन इज अमृतसर एंड कैन बी ट्रांसफर टू ऑल ओवर इंडिया। सो इफ एनीबडी रिक्वायर्ड देन सेल नंबर इज ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। व्हाट्सअप में भी पिक्चर वीडियो वगैरह मंगा सकते हैं, लेकिन पहले आप सेलर के साथ एक बार फ़ोन पे बात कर लीजिए। सो इफ़ एनीबडी रिक्वायर्ड देन सेल नंबर इज ऑन स्क्रीन, उसमें कॉल करके और बाकी डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं।